नमस्कार दोस्तो दिल से देशी चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो पिंपल्स की जो समस्या है वो बहुत आम हो गई है हर कोई व्यक्ति पिंपल्स की समस्या से बहुत परेशान है क्योंकि जो आजकल का वेस्तिता भरा जीवन है उसमें व्यक्ति घुत के लिए समय नहीं निकाल पाता और वह अपने स्किन का दिहान नहीं रख पाता जिससे उसको कई पिंपल्स और दाग धब्बे होने लगता किन्तु कितनी भी कोशिश कर ले वो जब दाग धब्बे नहीं मिटते हैं तो उसे बाद में निराशा का सामना करना पड़ता है कितने ही कॉस्मेटिक क उपयोग करने के बाद भी दाग और पिंपल्स दूर नहीं होते जो कि किसी के भी खुबसूर्ती को खराप कर देते हैं कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि पिंपल्स होने पर बार बार उसको हाथ लगाते हैं तो जिससे उस thouजब पर खून निकलने लगता और उस जगार पर दिखाई देने लगता हैं तो हम आपको कुछ ऐसे उपाई बताने जा रहे हैं जो कि घरेलू है जो आपके चहरे से पिंपल्स के दाग को हटाने में बहुत जादा मनद करेंगे तो आप ध्यान से इस वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो आईए जानते हैं उपाई पहला उपाई नीम की पती लें और इसे धो कर पीस लें पीसी हुई नीम में थोड़ा सा चंदन पाउडर मिला कर इसका पेस्ट बना लें अब इस पेस्ट को आप अपने पूरे चहरे पर लगा सकते हैं और करीबन 15 मिनिट इसे अपने चहरे पर लगे रहने और फिर 15 मिनिट बात इसे धंडे पानी से धोलें यदि आप उस उपाई को हफते भर भी कर लेते तो आप देखेंगे कि आपके चहरे में बहुत जादा बदला हो आएगा जो आपके दाग धब्बे हैं इससे हलकी होने लगें दूसरा उ आपको सोने से पहले अपने चहरे को अच्छी तरह दोलें और फिर खीरे के रस में हल्दी मिलाकर लगाएं जब यह लेप आपका सूख जाए तो इसे धंडे पानी की मदद से धोलें इससे आपके चहरे पर निखार आएगा और धीरे धीरे दाग दब्बे साफ होने लगे अब यह उपाए ऐसा नहीं है एक बार करने से ही फाइडा मिलेगा इसको आपको बार बार धोराना पड़ेगा और धीरे धीरे जो आपके दाग दब्बे हैं वो साफ होने लगेंगे तीसरा उपाए जो जीरा होता है जिसको हम बोजन बनाने में इस्तमाल करते हैं तो इसक कि पिंपल्स को दूर भगाने में बहुत मदद करेगा और जल से जल इससे आपके नेचरल तरीके से पिंपल्स हटने लगेंगे दोस्तों यह कुछ ऐसे उपाए हैं जिनकी मदद ना तो आपको कोई साइड इफेक्ट होगा और यह आपको ज़रूर मदद करेंगे अगर आ आपको एजानकरी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल दिल से देशी को लाइक और सबस्क्राइब करना ना भूले